बॉडी हेल्थ तो इम्प्रूव हो रही है और मेंटल हेल्थ भी। इतने खूबसूरत नेचर में आके थोड़ी बहुत ही वर्कआउट हो जाती है। हे गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल, होप डूइंग ग्रेट। सो कैसे हो आप सभी लोग? मैं भी अच्छा हूँ। और मैं पहुँच गया हूँ ग्राउंड। और आज का वेदर बहुत क्लाउडी हुआ पड़ा है, बारिश वाला। और रात में भी बहुत बारिश हो रही थी और घास बिल्कुल गीली है, देखो। तो इसीलिए मैंने ट्राइपॉड इधर लगा दिया है, साफ सी जगह में करूँगा क्योंकि शूज़ गीले हो जाएंगे। तो करता हूँ मैं अपनी वर्कआउट स्टार्ट, देखो।
हो सो गाइस, स्ट्रेचिंग हो गई है, पुशअप्स हो गए हैं, स्क्वाट्स हो गए हैं, अब बारी है रनिंग की। अब रनिंग करने जा रहा हूँ, तो लेट्स सी। आज का वर्कआउट यहीं पर डन होता है। वेदर बड़ा अच्छा है आज, पसीना भी नहीं इतना आ रहा, ठंडा हुआ पड़ा है। सो वही बात कर रहा था मैं अपने आप से कि स्कूल टाइम तक ही क्रिकेट वगैरह खेलते थे, थोड़ी बहुत ही उस टाइम वर्कआउट हो जाती थी बीच में, उसके बाद जिम लगा था, पर वो सही से प्रॉपर हुआ नहीं जो मैं चाहता था बिज़ी होने के करके। सो अब समझ आई है कि वर्कआउट करनी चाहिए। सो अब समझ आई है वर्कआउट बहुत ज़रूरी है। सो एकदम से सारा कुछ तो हो नहीं जाएगा, जीरो से स्टार्ट ही होता है। सो अभी जीरो पे हैं, थोड़ा बहुत वर्कआउट कर लेता हूँ, धीरे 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 इम्प्रूव करेंगे। अभी जिम के लिए इतने पैसे नहीं है, कल्ली फीस नहीं, प्रॉपर डाइट भी होनी चाहिए उसके साथ, जिम के साथ, क्योंकि मसल्स वगैरह टूटते रहते हैं, उसकी रिकवरी के लिए प्रॉपर डाइट भी है। तो उसमें बहुत
मतलब कि 4-5 हज़ार का महीने का खर्चा है आपका। सो अभी इतना सा वर्कआउट चल रहा है मेरा, धीरे धीरे इम्प्रूव होऊंगा। हेल्थ तो अच्छी हो रही है, बॉडी हेल्थ तो इम्प्रूव हो रही है और मेंटल हेल्थ भी। इतने खूबसूरत नेचर में आके थोड़ी बहुत ही वर्कआउट हो जाती है तो एक दिन सारा दिन फिर अच्छा निकलता है। सो चलते हैं घर, वहाँ पे सो जाता हूँ मैं घर। सो यहीं से निकलता हूँ मैं घर को और ब्रेकफास्ट करके जॉब के लिए निकल पड़ूँगा। तो थोड़ा बहुत ब्लॉग और कंटिन्यू करूँगा, तो मिलते हैं आपको बाद में। बॉडी हेल्थ तो इम्प्रूव हो रही है और मेंटल हेल्थ भी। इतने खूबसूरत नेचर में आके थोड़ी बहुत ही वर्कआउट हो जाती है तो एक दिन सारा दिन फिर अच्छा निकलता है। सो यहीं से निकलता हूँ मैं घर को और ब्रेकफास्ट करके जॉब के लिए निकल पड़ूँगा। तो थोड़ा बहुत ब्लॉग और कंटिन्यू करूँगा, तो मिलते हैं आपको बाद में। हाँ बदमाश लड़की, इसको पहले पता लग गया था कि मैं आने वाला हूँ, आ रहा हूँ। कुंडा खोले हो। चल अंदर, अंदर चलो, अंदर चलो, अंदर चलो। बाहर चिक्कड़ है। आजा आजा। तो कितने दिनों के बाद मैं आ गया था अपने दोस्त के घर रात को और डिनर किया और मूवी देखी वाइकिंग्स। तो ये ब्लॉग आपको बढ़िया लगा तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।